देखो, इसे बनाना इतना मुश्किल नहीं है, पर इतना आसान भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपको मीठे चीज पसंद है ना, तो आपको ये जरूर पसंद आने वाला है। तो मैंने ले लिया है दूध आधा लीटर, और आधे लीटर दूध को हम तब तक पकाएंगे जब तक वो आधा ना हो जाए। फिर पैन में मैंने ले लिया है घी। हाँ, ये तेल नहीं घी है। घी से ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए मैंने ब्रेड को घी में फ्राई किया है। फिर आधा लीटर दूध जैसे ही पककर आधा हो जाए, मैंने इसमें डाल दिया है आधा कप चीनी, और चीनी मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल दे रहा हूँ केसर। केसर से ना दो फायदे होते हैं, एक उसका कलर आ जाता है और एक उसका अपना टेस्ट। फिर फ्राई किए हुए